आपको बता दूँ ये मिर्ची बहुत ही ज़्यादा तीखी लगती है। देख सकते हैं इतनी हरी हरी है। एंड कुछ प्लांट्स के इसमें मुझे नाम नहीं पता है, तो आप वो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। एंड देखते हैं कि आपको सभी प्लांट्स के नाम आ रहे हैं। एंड ये तो मुझे पता है, एलोवेरा जेल है ये, तुलसी माता एंड बहुत सारे और प्लांट्स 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 मैनी मोर प्लांट्स। ये भी भोलेनाथ। एंड ये रहा हमारा बगीचा, यहाँ से हम आम तोड़ तोड़ के खाते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग।